बड़े बूढ़े जो कहते हैं हम भी वही बताते हैं, हम भी वही बताते हैं। खांसी सब रोगों की जड़ है, खांसी सब रोगों की जड़ है, तो हंसी लड़ाई का घर है। बड़े बूढ़े जो कहते हैं और मैं भी वही बताते हैं, मैं भी वही बताते हैं। खांसी सब रोगों की जड़ है, तो हंसी लड़ाई का घर है, तो हंसी लड़ाई का घर है। खांसी सब रोगों की जड़ है, तो हंसी लड़ाई का घर है। बड़े बूढ़े जो कहते हैं और मैं भी वही बताते हैं, और मैं भी वही बताते हैं। खांसी सब रोगों की जड़ है, तो हंसी लड़ाई का घर है। जय श्री राम।